आज हम बात कर रहे हैं ऐसे विषय पर जिसको माँ बाप आमतौर पर इग्नोर कर देते हैं, बच्चों का खर्राटे लेना। क्या यह एक सामान्य प्रक्रिया है या चिंता का विषय? नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर पीयूष जैन, सीनियर पीडियाट्रिशियन जेनेसिस न्यूरोजन, और मेरे साथ हैं डॉक्टर दीपाली नरूला, सीनियर स्लीप एंड स्नोरिंग रिहैब कंसल्टेंट। नमस्कार मैडम, आपका स्वागत है। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। जी हाँ, खर्राटे लेना यह बहुत ही चिंता का विषय है और यूजुअली पेरेंट्स इसे इग्नोर करते हैं। अगर हम खर्राटों की बात करें तो हमारा ध्यान बड़ों की तरफ जाता है, पर खर्राटे लेना आजकल बच्चों में भी तेजी से बढ़ रहा है। जी डॉक्टर दीपाली, स्नोरिंग या खर्राटे लेना बच्चों में एक रियल प्रॉब्लम है जो सही समय पर अगर एड्रेस ना की जाए तो ये बच्चों के हेल्थ, बिहेवियर, डेवलपमेंट और उनके इंटेलिजेंस पर असर कर सकती है। खर्राटों को सिर्फ एक हम आदत या सामान्य रूप लेकर इसको ना टालें। बच्चों में यह एक गंभीर समस्या का संकेत हो सकता है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि खर्राटे क्या होते हैं और ये क्यों आते हैं। खर्राटे, स्नोरिंग का मतलब सांस के रास्ते में रुकावट होना, जिससे आसपास की मसल्स में वाइब्रेशन होती है या कंपन होती है, और इसके द्वारा जो आवाज उत्पन्न होती है उसी को खर्राटे बोलते हैं। जब हमारे गले की मांसपेशियां ढीली पड़ जाती हैं या रिलैक्स हो जाती हैं, तब उस समय सांस लेते हुए हमारे गले से स्नोरिंग की आवाज आती है। बिल्कुल ठीक कहा आपने कि मांसपेशियां ढीली हो जाती है और गले में रुकावट हो जाती है, तो ये खर्राटे होते हैं। लेकिन ये खर्राटे की वजह से अगर सांस रुक रुक कर आने लगे शरीर में, तो यह एक स्लीप डिसऑर्डर्ड ब्रीदिंग का संकेत हो सकता है, या फिर स्लीप एपनिया जिसको हम कहते हैं, इसकी स्थिति आ जाती है। बहुत लोग पूछते हैं कि खर्राटे नॉर्मल है बच्चों में या चिंताजनक है। देखिए, बच्चों में अगर स्नोरिंग हल्के है, कुछ समय के लिए हो, कभी कभी होती हो, उससे बच्चे की नींद या स्वास्थ्य पर कोई फर्क ना पड़ रहा हो, तो ज्यादा चिंता की जरूरत नहीं होती, लेकिन अलर्ट रहने की जरूरत होती है। तो अगर बच्चा हफ्ते में 3 या उससे ज्यादा रातों को खर्राटे लेता है, या उसकी नींद डिस्टर्ब होती है, उसको उठना पड़ता है खर्राटों की वजह से, तो यह चिंता का विषय हो सकता है। और इसके अलावा अगर बच्चा मुंह खोलकर सोता है, दिन में थका थका रहता है, या उसकी पढ़ाई में कमी आती है, तो ये भी एक स्लीप एपनिया के लक्षण होते हैं। तो ये कुछ रेड फ्लैग्स है जिसमें पेरेंट्स को अलर्ट होने की जरूरत है, जानने की जरूरत है, अपने डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। जैसे कि मुंह खोलकर सोना, नींद अच्छी नहीं आना, टूट टूट के आना, नींद में हड़बड़ाहट होना, सांस रुक रुक कर आना। और हाँ, अगर बच्चे को पुअर स्लीप है तो अगले दिन सुबह उठकर बच्चा फ्रेश नहीं होगा, पूरे दिन उसको नींद आती रहेगी, उसका पढ़ाई में कंसंट्रेशन अच्छा नहीं होगा, जिसकी वजह से उसकी एकेडमिक परफॉर्मेंस भी गिर सकती है। और जो बच्चे रात को ठीक से नहीं सो पाते हैं, उनको हार्मोनल डिस्टर्बेंसेस भी हो सकते हैं। तो सर हमें ये बताइए कि स्लीप एपनिया के क्या क्या कारण हो सकते हैं? देखिए, बच्चों में सबसे कॉमन कॉज होता है टॉन्सिल्स या एडिनॉइड्स का बनना, या जिन बच्चों को बार बार सर्दी खांसी जुकाम होता है, एलर्जी की प्रॉब्लम होती है, उनको भी ये स्नोरिंग की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। कुछ बच्चों को मुंह से सांस लेने की आदत होती है, उनमें भी खर्राटे लेने की समस्या ज़्यादा होती है। इसमें कुछ मैं ऐड करना चाहूँगी, जैसे कि कुछ वीक मसल्स, आपकी जीभ की गलत पोजीशन, आपके ओरल मसल्स, फेशियल मसल्स कमज़ोर हैं, तो इन बच्चों में ये ज़्यादा चांसेस रहते हैं जिनको खर्राटे आते हैं, और ये लेटर ऑन फिर स्लीप एपनिया यानी स्लीप डिसऑर्डर ब्रीदिंग में कन्वर्ट हो जाता है। जी हाँ, बिल्कुल ठीक कहा आपने। इन कारणों की वजह से बच्चों का जो ब्रीदिंग एयरवे है उसकी नैरोइंग हो जाती है, और उसकी वजह से बच्चों को स्नोरिंग, या अगर बहुत ज़्यादा नैरोइंग हो तो स्लीप एपनिया भी हो सकता है। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो बच्चों में देखी गई है कि जिन बच्चों का वजन ज़्यादा होता है, ओबेसिटी उनको है, या उनका BMI ज़्यादा है, जिनमें गले के आगे उनके काफ़ी फैट टिश्यू इकट्ठा हो जाता है, उन बच्चों में भी स्नोरिंग के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। अगर पेरेंट्स को ये लगता है कि कोई भी रेड फ्लैग साइन दिखे, बच्चा खर्राटे लेता है, सांस रुक रुक कर आ रही है और बिहेवियर में चेंज है, स्कूल एकेडमिक्स परफॉर्मेंस डाउन है, तो इमिडिएटली अपने पीडियाट्रिशियन से और या स्पेशलिस्ट से कंसल्ट करें और ये चीज़ें डिस्कस करें। अब हम आते हैं इससे क्लिनिकल एग्जामिनेशन के ऊपर। जब इस तरह के बच्चे हमारे पास आते हैं तो सबसे पहले उनकी नोज को इंस्पेक्ट करते हैं
और बच्चे को एलर्जिक राइनाइटिस तो नहीं है, उसके डेविएटेड सेप्टम तो नहीं है, नाक के अंदर कुछ हाइपरट्रॉफी तो नहीं है किसी टिश्यू की, या बच्चे को एडिनोइड्स तो नहीं है। उसके बाद हम उसके ओरल एग्जामिनेशन पे आते हैं कि उसको हाई आर्च पैलेट तो नहीं है, बच्चे के टंग का एग्जामिनेशन करते हैं, उसके टॉन्सिल्स चेक करते हैं कि टॉन्सिल्स है कि नहीं, प्लस उसकी जो ओरोफेरेंजियल मसल्स हैं उनकी मूवमेंट को चेक करते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है बियर स्लीप स्क्रीनिंग टूल, जो कि बच्चों में नींद से जुड़ी समस्याओं को पहचानने का एक सरल और प्रभावी और वैलिडेटेड तरीका है। इसे पीडियाट्रिक स्लीप एक्सपर्ट द्वारा खास तौर पर बच्चों और किशोरों के लिए डिजाइन किया गया है। प्राइमरी टेस्ट जिससे स्लीप एपनिया का पता लगता है, कंफर्मेशन होती है, वो होता है स्लीप स्टडी। इसमें ये पता लगता है कि बच्चा को स्लीप एपनिया है या नहीं, या उसकी सिवियरिटी पता लगती है, और ऑक्सीजन लेवल कितने हैं सोते समय। अगर सांस रुक रुक कर आई है तो ऑक्सीजन लेवल डिप हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, तो कितने लेवल तक नीचे गए, कितनी देर के लिए गए, और पूरी स्लीप की क्वालिटी का भी पता चलता है। अब हम आते हैं कि स्नोरिंग वाले बच्चे में क्या क्या ट्रीटमेंट मॉडलिटीज हो सकती हैं और उनके ट्रीटमेंट में हमें क्या क्या चीज़ों को कंसीडर करना चाहिए। तो हमें ये ध्यान रखना होगा कि हमें काम करना है मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच के ऊपर टू ऑप्टिमाइज द नॉर्मल एयरवे फंक्शन, जिससे कि जो भी उसके एयरवे ब्रीदिंग पैसेज में सिकुड़न आ रही है वो ठीक हो। अगर बच्चे के नेजल पैसेज में कुछ प्रॉब्लम है टर्बिनेट हाइपरट्रॉफी की वजह से, या उनका जो नेजल सेप्टम है वो डेविएटेड है, या एडिनॉइड्स हैं, तो उसकी करेक्टिव ट्रीटमेंट दिया जा सकता है। दूसरा, अगर बच्चे को टॉन्सिल्स बढ़े हुए हैं तो हमें उसका इलाज करना होगा। और तीसरा, जो आजकल बहुत देखा जा रहा है, अगर बच्चे में ओबेसिटी है, बच्चे का मोटापा ज़्यादा है, तो हमें उसके खान पान और लाइफस्टाइल मैनेजमेंट पर भी ध्यान देना होगा। अगर स्नोरिंग बहुत ही सीवियर है, जिसकी वजह से बच्चे की सांस भी रुक जाती है, स्लीप एपनिया हो रहा है, तो ऐसी कंडीशंस में हमें कई बार CPAP मशीन को भी लगाना पड़ सकता है। लेकिन आजकल CPAP मशीन लगाने से पहले बहुत इंपॉर्टेंट थेरेपी है जिसके ऊपर काम हो रहा है, वो है ओरोफेरेंजियल थेरेपी या मायोफंक्शनल थेरेपी। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि डॉक्टर दीपाली नरूला, जो कि एक स्लीप और स्नोरिंग रिहैब कंसल्टेंट हैं, तो डॉक्टर साहब मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि ऐसी कौन कौन सी एक्सरसाइजेज हैं जो बच्चे घर पर आराम से कर सकते हैं और जो बच्चों की स्नोरिंग को कम करने के लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती है। जी बिल्कुल। सबसे पहले मैं ये बताऊंगी कि मायोफंक्शनल थेरेपीज होती क्या है, या ओरोफेरेंजियल थेरेपीज क्या होती है। ये थेरेपीज हमारी मसल्स, जो हमारे ओरोफेरेंजियल मसल्स होते हैं, जैसे कि टंग, जीभ, आपका फेशियल मसल्स, आपके जॉ मसल्स, आपके पीछे बैक के फेरिंग्स मसल्स, गले के मसल्स, इन सबको ट्रेन करती है और स्ट्रॉन्ग करती है, जिससे हमारा जो एयरवेज है ओपन हो जाता है, खुल जाता है, और इससे स्नोरिंग की, खरांटों की प्रॉब्लम बहुत हद तक कम हो जाती है, बेहतर हो जाती है, क्योंकि बच्चा आराम से सांस लेता है। और कई केसेस में जैसे बच्चा मुंह से सांस लेने की आदत हो जाती है उसको, कई केसेस में बच्चों का नाक बंद रहता है, तो ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस उनको सिखानी होती है, उनको मुंह से लेने की आदत हो जाती है, तो उनको नेजल ब्रीदिंग समझानी होती है। तो इन कोऑर्डिनेटेड एक्सरसाइजेस, जिसमें हम ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, आपके ओरोफेरिंग्स मसल्स की एक्सरसाइजेस, इनको कलेक्टिवली हम मायोफंक्शनल थेरेपी कहते हैं। तो क्या आप कुछ एक्सरसाइजेस का प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन दे सकती हैं यहाँ पे, सिंपल एक्सरसाइज का, जो कि कुछ लोग ट्राई कर सके? बिल्कुल। बच्चों में ये एक्सरसाइजेस फन वे में करनी चाहिए, क्योंकि बच्चा उसमें बहुत इंटरेस्ट लेगा, इंटरेक्ट करेगा, पार्टिसिपेट करेगा, और लंबे टाइम तक कंसिस्टेंट भी रहेगा। तो मैं आपको कुछ एक्सरसाइजेस का डेमो दिखा रही हूँ जो बहुत ईजी है और आप घर पर आसानी से कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बताऊंगी आपको जीभ की एक्सरसाइज, जिससे जीभ की मसल स्ट्रांग होती है। जैसे कि टंग स्ट्रेच, जीभ को आप स्ट्रेच करो, बाहर निकाला, उसको कम से कम 5 सेकंड्स के लिए रोक के रखो, और रोकने के बाद ये होगी जीभ की स्ट्रेच। उसके बाद उसी को लेफ्ट में घुमाओ और उसको फिर राइट। ये एक फन वे है बच्चे को इंटरेस्टिंग और अच्छे तरीके से बनाने के लिए। बहुत अच्छा। दूसरा तरीका, जैसे कि हम स्ट्रॉ से पीना, पानी पीना, तो हम स्ट्रॉ को जिस तरीके से पिएंगे, जैसे कि मुंह बिल्कुल उसको बंद रखेंगे, ताकि ये हमारे मुंह बंद करने वाले मसल स्ट्रॉन्ग हो सके, जो कि सोते समय हमारा मुंह बंद रखने में मदद करता है। इसको हम लेटर ऑन
चेंज कर सकते हैं, जैसे और थोड़ा environment है? डिफिकल्ट एडवांस बना सकते हैं, जैसे कि पानी का टेक्सचर चेंज कर दिया, थोड़ा गाढ़ा पानी, लस्सी या फिर शेक ऐड ऑन कर लिया, और या फिर हम अपनी स्ट्रॉ को थोड़ा और नैरो कर सकते हैं। नाक से सांस लेना सिखाना, जैसे कि हम छोटे बच्चों में ऐसा इमेजिनेट कर सकते हैं कि हम फ्लावर है और उसको हम स्मेल कर रहे हैं, तो मुंह बिल्कुल बंद रखना है एंड फ्लावर से सांस लेना है, अंदर नाक से सांस लेना है, फ्लावर को की सुगंध को इमेजिनेट करते हैं। तो उसको ऐसा 5 बार कराएंगे और उसके बाद बच्चे को ये सिखाएंगे कि आप कम से कम 30 सेकेंड्स कंटिन्यूअसली रुक रुक कर बीच में नाक से सांस लेने की कोशिश करो और मुंह नहीं खोलना चाहिए। बहुत अच्छा बताया आपने, और मुझे लगता है कि इसमें अगर हम अनुलोम विलोम वाली एक्सरसाइज भी जोड़ दें तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स इसमें आ सकते हैं। एक और प्रैक्टिकल चीज़ मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि हमें 2 बातों का और ध्यान रखना है कि आजकल जो बच्चे बहुत चिल्लाते हैं ज़ोर ज़ोर से, हमें कोशिश करनी है कि बच्चे ना चिल्लाएं। बच्चे को समझाना है कि अगर बार बार चिल्लाएंगे ज़ोर ज़ोर से, उसकी वजह से भी एक्स्ट्रा प्रेशर से हमारी ओरोफेरिंजियल मसल्स जो होती हैं उनका वीक होने का डर रहता है। और ये भी देखा गया है कि जो लोग गाना गाते हैं उनको भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम्स कम होती हैं। एक्चुअली उनके ओरोफेरिंजियल मसल्स ट्रेन होते हैं। ये गाना भी एक एक्सरसाइज ही है जिसको हम एक्सरसाइज के तरीके में यूज़ कर सकते हैं। बच्चों के सामने थोड़ा तेज लाउडली गाना गाएं, कुछ म्यूजिकल टोन उनके साथ, फोनिक साउंड्स जो वो जानते हैं उनके साथ वो गाएं, तो इनसे भी ये मसल्स आपके काफ़ी टोन होते हैं। और ये बच्चे एंजॉय भी करेंगे गाना, इसमें एंजॉयमेंट भी हो जाएगा और एक्सरसाइज भी हो जाएगा। बिल्कुल, ये कंक्लूड करना चाहती हूँ कि मायोफंक्शनल थेरेपीज और ओरोफेरिंजियल एक्सरसाइजेस हमें जरूर करानी चाहिए। कोई भी अदर ट्रीटमेंट करने से पहले इन एक्सरसाइज को जरूर करें ताकि आपके ओरोफेरिंग्स मसल अच्छे से ट्रेन हो सके। बिल्कुल। और अगर ये बहुत ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली अदर ट्रीटमेंट ऑप्शंस देखें। तो बिल्कुल सही कहा आपने कि हर बच्चे में या हर पेशेंट में हमें पहले ये ओरोफेरिंजियल एक्सरसाइज जरूर ट्राई करनी चाहिए, क्योंकि जो और मोडेलिटीज हैं ट्रीटमेंट की, उसमें सर्जरीज आती हैं या फिर कम्बरसम मशीन्स जैसे CPAP मशीन है जिसको लगा के रखना रात को, उसको लगा के सोना बहुत ही डिफिकल्ट है, खास तौर पर बच्चों के लिए। और खेल खेल में ही बच्चों के साथ एंजॉय करते हुए ये आप एक्सरसाइज बच्चों से करवा सकते हैं और बच्चे अपने आप भी कर सकते हैं। तो अंत में हम यही कहना चाहेंगे कि माँ बाप को अपने बच्चों की खर्राटे या स्नोरिंग के ऊपर एकदम अलर्ट रहना चाहिए, उसको लाइटली नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगर ज़्यादा स्नोरिंग होती है बच्चे में तो उसका अगले दिन का प्रॉब्लम शुरू हो सकता है। अगले दिन बच्चा इनअटेंटिव रह सकता है, उसकी एकेडमिक परफॉर्मेंस कम हो सकती है, चिड़चिड़ा रह सकता है और उसमें कुछ हार्मोनल डिस्टर्बेंसेस भी हो सकते हैं। और थोड़ा सा ध्यान देकर, थोड़ी सी जानकारी के साथ, थोड़ा सा अलर्ट रहकर बच्चे के डेवलपमेंट को अच्छे सुधार सकते हैं और उसकी नींद की क्वालिटी को बहुत अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हैं। तो थैंक यू डॉक्टर दीपाली आज के डिस्कशन के लिए। तो और मैं सभी पेरेंट्स से कहना चाहूँगा कि इसी तरह की बच्चों की हेल्थ रिलेटेड इश्यूज की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़ें। थैंक यू। थैंक यू।